हेलो दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं संगम इलेक्ट्रॉनिक चैनल में। मैं आपको दो सेप के मेरे पास एक CRT टीवी आया है 14 इंच का। यह टीवी अपोलो कंपनी का है। जब इसे मैं चालू कर रहा हूं तो इसके साउंड आ रहा है, लेकिन इसके स्क्रीन पर कोई पिक्चर नहीं आ रहा है। चलिए मैं एक बार आप लोगों को चालू करके दिखाता हूँ। मैं पावर को ऑन कर लिया हूँ। यहाँ पर टीवी स्क्रीन को देख सकते हो दोस्तों, इसमें कोई वीडियो नहीं आ रहा है और साउंड आ रहा है। यही प्रॉब्लम है इस टीवी का। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, सबसे पहले इसके बॉडी को निकाल कर दिखाऊंगा। यह प्रॉब्लम किस सेक्शन से आए हैं क्या नहीं है इस बार। मैं टीवी की बॉडी को खोल लिया हूँ। इसमें देख सकते हो बहुत सारा धूल जमा हुआ है, उसे ब्रश से साफ कर देंगे। इसे अच्छे से साफ कर देना है। उसके बाद देखेंगे इस टीवी में क्या परेशानी है। मैं पीसीबी को पलट लिया हूँ। सबसे पहले आउटपुट वोल्टेज को चेक करेंगे, सभी वोल्टा सही आ रहा है कि नहीं। मैं मल्टीमीटर को DC 200 वोल्ट रेंज में रख दिया हूँ। उसके बाद पावर को ऑन कर लिया हूँ। उसके बाद इस वाला डायोड 110 डायोड में 110 वोल्ट आना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हो 104 वोल्ट आ रहा है। ठीक है, चल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसके बाद ये हो गया वर्टिकल AC का 22 वोल्ट आ रहा है, ये भी ठीक है। उसके बाद ये हो गया 10 वोल्ट, ये भी ठीक है दोस्तों। थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होता है तो चल जाता है। और ये हो गया साउंड AC का 18 वोल्ट, 14 से 18 तक बताना चाहिए, यहाँ 14 बता रहा है, ये भी ठीक है। इन चारों डायोड में सभी वोल्ट ठीक है। तो सबसे पहले 110 डायोड को चेक करेंगे। 110 वोल्ट ये ST में जा रहा है कि नहीं, क्योंकि इसमें वीडियो नहीं आ रहा है, इस कारण चेक करेंगे। पावर को ऑन कर लिया हूँ। यहाँ पर मल्टीमीटर को देख सकते हो दोस्तों, 104 वोल्ट बता रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर यहाँ से यहाँ गया है, इसमें भी 104 वोल्ट बता रहा है। उसके बाद यहाँ पर रजिस्टर लगा है, उसी में चेक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों रजिस्टर लगा है, उसमें 104 वोल्ट नहीं जा रहे हैं, इस कारण से ये ST नहीं बन पा रहे हैं, तो इसमें वीडियो नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर रजिस्टर लगा है उसे चेंज करके देखेंगे। इसमें का फॉल्ट सही हो जाना चाहिए, क्योंकि ST में 110 वोल्ट जाना चाहिए, वहाँ नहीं जा रहा है। यहाँ रजिस्टर ख़राब हो गए हैं दोस्तों, इस कारण से 110 वोल्ट नहीं जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हो। और इसमें से यहाँ गया है ST में, इसमें भी कोई वोल्ट नहीं आ रहा है। सभी पिनों को देख सकते हो, इसमें भी नहीं आ रहा है और इसमें नहीं आ रहा है। यहाँ पर रजिस्टर ख़राब हो गया है, इस कारण से 110 वोल्ट नहीं जा रहे हैं, तो इस टीवी में पिक्चर दिखाई नहीं दे रहा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर जो रजिस्टर लगा है उसे चेंज करके देखूँगा। मैं इस रजिस्टर को यहाँ पर चेक करने के लिए ऐसे उल्टा लगाकर दिखाऊंगा दोस्तों। चलिए मैं इसे जल्दी से लगा देता हूँ। मैं रजिस्टर को उल्टा लगा लिया हूँ चेक करने के लिए। पावर को ऑन कर लिया हूँ, देखते हैं 104 वोल्ट आ गया। और इस पर चेक करेंगे, यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों 104 वोल्ट आ गया, यानी कि हमारे सप्लाई ठीक हो गया है। यह ST में जा रहा है, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद ये हो गया 180 वोल्ट का, यह भी सप्लाई बन गया है, तो टीवी चालू हो जाना चाहिए। टीवी स्क्रीन को देख सकते हो दोस्तों, टीवी चालू हो गया है। तो मैं क्या करूँगा, ये रजिस्टर जैसे लगे थे वैसे लगा दूँगा। उसके बाद आप लोगों को वीडियो चलाकर दिखाऊँगा। नए रजिस्टर को लगा लिया हूँ दोस्तों। मैं इस टीवी के बॉडी को फिट करके आप लोगों को वीडियो चलाकर दिखाता हूँ। बॉडी को मैं फिट कर लिया हूँ दोस्तों, एक बार आप लोगों को वीडियो चलाकर दिखाता हूँ। यहाँ पर टीवी स्क्रीन को देख सकते हो, वीडियो आ गया है और बहुत अच्छे से चल रहा है।
इसमें और कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, क्योंकि मैं इसे आधा घंटा तक चला कर देखा हूँ, इसमें और कोई प्रॉब्लम नहीं आए हैं। इसी प्रकार आप लोगों को रिपेयर करना है। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक बनता है।